हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सभी लोग? मैं आज बहुत दिनों बाद वीडियो बना रही हूँ और हम लोग यहाँ पर ओला करके कहीं तो भी जा रहे थे और कहाँ जा रहे हैं उसका मैं सरप्राइज़ आपको मिलने वाला है। तो यहाँ पर हम लोग इधर आए हैं, आपको पता चल गया होगा, थोड़ा बहुत तो आइडिया आ ही गया होगा कि हम लोग किस काम के लिए इधर आए हैं। और हम लोग को यहाँ पर आने तक ना 1.5 घंटा लगा आने के लिए भी। और यहाँ पर हम लोग आ गए मारुति सुजुकी उनके शोरूम में हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं। और हाँ गाइस, हम लोग ले रहे हैं न्यू गाड़ी और उसकी आज ओपनिंग है न्यू कार की। तो यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट्स पे अब्बू साइन कर रहे थे। और ये जो है ये इस शोरूम के जो मैनेजर है वो मेरा अब्बू को सब इंस्ट्रक्शन दे रहे थे इस गाड़ी के बारे में, क्या क्या फीचर्स है वगैरह वो सब बोल रहे थे। और आप देख सकते हो ये प्रोसेस हो रही थी और मैं यहाँ पर अच्छे से आराम से वीडियो काट रही थी। और मैं कैसी दिख रही हूँ कमेंट्स में बताना। और ओपनिंग एकदम ग्रैंड होने वाली है और होनी भी चाहिएगा इस ग्रैंड ओपनिंग। मेरा अब्बू को बहुत सालों से उनकी की मतलब ये थी कि मैं गाड़ी लूँ, खुद की कार हो, ऐसी एक छोटी सी ड्रीम थी जो कि आज पूरी होने वाली है। ये देख सकते हो कुछ ऐसा है इनका शोरूम का बाहर। और हम लोग सब लोग तैयार हो चुके हैं और हम कैसे दिख रहे हैं कमेंट्स में बताना गाइस। और हम लोग यहाँ पर वेट कर रहे थे किसका, मेरे सब जो भी भैया लोग हैं वो वगैरह सब लोग आने वाले हैं। और उसके बाद ही हम लोग ओपनिंग करेंगे शाम में 7 बजे वगैरह। तो चलो गाइस, देख सकते हो आप ओपनिंग आप। गाइस फाइनली हम लोग हमारे न्यू गाड़ी के फर्स्ट ड्राइव पे जा रहे हैं, वो भी हमारे घर जा रहे हैं हम लोग। शोरूम से हम हमारे घर जा रहे हैं, वो भी बहुत बड़ी लॉन्ग ड्राइव होगी क्योंकि 2-1.5 घंटे लगते हैं हमारे घर पे जा रहे हैं शोरूम से। हमें बहुत मज़ा आया गाइस और फर्स्ट ड्राइव का एक्सपीरियंस ही कुछ और था, अलग था। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़। हमारी गाड़ी कार ओपनिंग आपको सेरेमनी कैसी लगी कमेंट्स में बताना और हमारी कार कैसी है वो भी कमेंट्स में बताना। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़। लाइक शेयर सब्सक्राइब।